चलो बच्चों, आज हम आए हैं बाहरे। और ये देखो बच्चों, हमें किसी ने बताया है कि इस जगह बहुत सारे खिलौने मिलते हैं। चलो आओ हम खिलौने ढूंढते हैं, कुछ पता हमें भी खिलौने मिल जाएं। चलो तो बच्चों जल्दी जल्दी से खिलौने ढूंढते हैं। अरे बच्चों ये देखो, इस घास के अंदर हमें कुछ दिखाई दिया। बच्चों ये क्या है? अरे बच्चों ये तो एक ट्रक है। चलो बच्चों इसे जल्दी से निकालते हैं। वाह, हमें एक ट्रक मिल गया। बच्चों ये देखो, ये तो बल्ली ट्रक है। चलो बच्चों इसे जल्दी से लेकर चलते हैं और इसे चलाएंगे। चलो बच्चों इस ट्रक को चलाते हैं। वाह ये देखो बच्चों, ट्रक कितना बढ़िया चल रहा है। चलो बच्चों। अरे बच्चों ये देखो, ये क्या है बच्चों? अरे ये ब्लू कलर का क्या है बच्चों? चलो इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं। अरे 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 बच्चों, ये क्या हो सकता है? चलो मिट्टी को साइड करते हैं और इसे बाहर निकालेंगे। ये क्या हो सकता है? ये तो बच्चों एक जीप है। वाओ बच्चों, कितनी प्यारी जीप है ब्लू कलर की। चलो बच्चों इस जीप को साइड में रखते हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी है। और हम चलते हैं बच्चों अपने ट्रक को लेकर आगे। चलो बच्चों। अरे ये देखो बच्चों, इसके अंदर ये ब्लू कलर का क्या दबा हुआ है? बच्चों यहाँ भी लगता है कोई गाड़ी है। चलो बच्चों इसे भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। मिट्टी को साइड करेंगे और इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं बच्चों। अरे अरे अरे, चलो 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 बच्चों, ये क्या हो सकता है? जल्दी से इसे निकालेंगे बच्चों बाहर। ये देखो हमने इसे बाहर निकाल लिया है और ये है एक डंपर। ये देखो बच्चों कितना प्यारा डंपर है। और बच्चों ये देखो कितना बड़ा भी है। बच्चों इसमें तो 8 टायर हैं। चलो बच्चों इस डंपर को भी रखते हैं साइड और हम चलते हैं आगे, देखते हैं और हमें क्या क्या टॉयज मिलता है। चलो बच्चों। अरे अरे बच्चों ये देखो, ये येलो कलर का क्या दबा हुआ है? अरे बच्चों ये मिट्टी के अंदर कुछ दबा हुआ है। चलो बच्चों इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं। ये क्या हो सकता है? मिट्टी को साइड करेंगे बच्चों और इसे बाहर निकालेंगे। ये देखो, अरे बच्चों ये तो एक ट्रक है। वाह बच्चों कितना प्यारा ट्रक है। और ये तो मिट्टी में दबा हुआ था, हमने इसे बाहर निकाल दिया। बच्चों अब तक हमें 3 टॉयज मिल चुके हैं। वाह बच्चों, और एक बल्ली ट्रक जिसे हम चला रहे हैं। टोटल 4 टॉय मिल चुके हैं। चलो बच्चों इसे भी रखते हैं साइड में और हम चलेंगे आगे। अरे बच्चों ये देखो, येलो कलर का इस गड्ढे के अंदर क्या दबा हुआ है? चलो बच्चों इसको भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। ये क्या हो सकता है? चलो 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 बच्चों, जल्दी से मिट्टी को करेंगे साइड और इसको निकालेंगे बाहर। बच्चों ये क्या है? अरे बच्चों ये तो जेसीबी है। वाह बच्चों ये देखो, जेसीबी ट्रक कितना प्यारा है और कितना बढ़िया भी। चलो इसे रखते हैं साइड को और देखते हैं इस मिट्टी के अंदर क्या क्या दबा हुआ है। बच्चों ये देखो, यहाँ पर हमें और कुछ दिखाई दे रहा है। ये देखो, ये तो ब्लू कलर का है बच्चों। चलो इसको भी बाहर निकालते हैं। ये क्या हो सकता है? अरे बच्चों ये तो प्यारा सा स्कूटर है। वाह बच्चों कितना प्यारा स्कूटर है, कितना प्यारा और छोटा सा है, नन्हा सा स्कूटर। वाह बच्चों बढ़िया लग रहा है। चलो बच्चों इसको रखते हैं साइड में और हमारे तो मजे आ गए बच्चों, हमें बहुत सारे खिलौने मिले हैं। चलो और देखते हैं बच्चों क्या हो सकता है। अरे ये क्या है बच्चों? इसको भी बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये तो एक ट्रैक्टर है और महिंद्रा ट्रैक्टर। बच्चों वाह, महिंद्रा ट्रैक्टर मिल गया। ये देखो कितने सारे खिलौने मिल रहे हैं। चलो बच्चों और देखते हैं, लगता है इस गड्ढे के अंदर बहुत सारे खिलौने दबे हैं। अरे ये देखो बच्चों ब्लू कलर का ट्रैक्टर। वाह बच्चों आज तो मजे ही आ गए। वाह बहुत सारे खिलौने मिले हैं। चलो बच्चों और देखते हैं इसके अंदर और क्या हो सकता है। अरे बच्चों ये क्या है व्हाइट कलर का? इसको भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये तो एक गाड़ी है।
जो कि लोडिंग ट्रक है। ये देखो बच्चों, इसकी मिट्टी को तो यहीं घेर देंगे और इसे कर देंगे बिल्कुल साफ। और बच्चों इसे रखेंगे साइड में और अब इनकी गिनती करते हैं। 1 2 3 4 5। बच्चों इस गड्ढे के अंदर से हमें 5 टॉयज मिले हैं। चलो बच्चों हम चलते हैं अब अपने घर। आज हमें बहुत सारे टॉयज मिल गए और हम आएंगे अब कल को। चलो बच्चों आज के लिए इतना ही, चलते हैं अपने घर। बाय बाय।